हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाने लगे हैं चिकन मायो बॉक्स पैटी। तो उसके लिए हमने यहाँ पे ले लिया है हाफ केजी चिकन, जिनको हमने चॉप कर लिए हैं छोटे छोटे। यहाँ पे हमने 1 टेबलस्पून साल्ट ले लिया है, 1 मीडियम साइज कैप्सिकम ले लिया है, 1 टेबलस्पून हमने ले लिया है चिली फ्लेक्स एंड ब्लैक पेपर, 2 टेबलस्पून सॉस, 1 टेबलस्पून सोया सॉस एंड 3 टेबलस्पून मायोनीज ले लिया है और हाफ टी स्पून हमने इधर ले लिया।